काले वाले का मुंह देखो, इसी तरह पकड़ो बेटा। ये तो चूहे के बच्चे हैं। इधर से मैं तो नीचे से बना। हाँ ये काले वाले को डालो। इधर छुपा रही है हमसे, नहीं देखिए देखो बच्चों को छुपा रही है। अब मारना शुरू कर देगी ये। परजान देखो नहीं छोड़ती औरत साइड पर जाओ, कुत्ती औरत सही करो। बड़ा चूहे के बच्चे हैं। ब्लैक वाला बेटा पर कोटेड लगाओ। ब्लैक नहीं है बल्कि वो ग्रीन ग्रीन भी है। वो का ग्रीन बच्चा है ना, जिस रंग आम बिल्ली होती है। जगह साफ नहीं है।